सब्सक्राइब करें पाकिस्तान मीडिया टुडे को और प्रेस करें इस बेल आइकन को ताकि आपको मिल सके हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम, वेलकम टू पाकिस्तान मीडिया टुडे। फ्रेंड्स, इस वक्त मैं मौजूद हूँ सुरमा वाला कैटल फार्म पे। यहाँ पर 2 कुब वाले कोई 5-6 ऊँट जो है इंपोर्ट किए गए हैं बकरा ईद 2019 के लिए, 2019 के लिए ये वीडियो है। ये देखें मेरे पीछे आपको बैक साइड पे दिख रहे होंगे। तो आगे वीडियो देखिए, वीडियो एंड तक देखिएगा, लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा। ये आप लोगों के लिए मैं जो हूँ ऑफिस से ऑफ़ लेकर हाफ डे लेकर आया हूँ ताकि आप लोग को मैं एक्सक्लूसिव ये वीडियो शो करूँ। वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड शेयर कीजिएगा। चलें वीडियो देखते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम, वेलकम टू पाकिस्तान मीडिया टुडे। फ्रेंड्स, इस वक्त मैं मौजूद हूँ सुरमा वाला कैटल फार्म पे और यहाँ पर ये 2 कुब वाले 2 कोहान वाले जो हैं जानवर आए हुए हैं, ऊँट आए हुए हैं, इंपोर्ट किए हैं इन्होंने और एक्सक्लूसिव वीडियो है ये। 2019 के लिए हैं ये ऊँट बकरा ईद 2019 की ये लेटेस्ट वीडियो है। और आप लोगों को ये देखें ज़रा, माशाल्लाह। और एक चीज़ मैं आपको बताऊं इसके मुतालिक कि मैंने सुना है कि ये ऊँट जो है ना, इनको पैदल ट्रैवल करके लेकर आया गया है। थोड़ा एग्रेसिव लग रहा है मुझे ये ऊँट, देखें माशाल्लाह। तो पाकिस्तान में फ़र्स्ट टाइम जो है ये इंपोर्ट किए गए ऊँट इस बकरा ईद में, बकरा ईद 2019 के अंदर ये शो किए जाएंगे। मैं आपको जो है ये फ़िलहाल अभी से ही शो कर रहा हूँ। तो वीडियो अगर आपको पसंद आए तो आपने लाइक एंड शेयर ज़रूर करनी है। मज़ीद ऐसी वीडियोस के लिए मेरा चैनल पाकिस्तान मीडिया टुडे सब्सक्राइब कर लें। ये देखें माशाल्लाह। अभी आपको इनके बछड़े भी दिखाता हूँ जो इस साल के लिए तैयार हो रहे हैं बकरा ईद 2019 के लिए। इसको मेरे ख्याल से शो कर रहा है। बड़े डेंजरस लग रहे हैं मुझे तो ये देखने से, क्योंकि नकेल डली हुई नहीं है, सिर्फ मोरे से इनको बांधा हुआ है। और ऊँट कितना जानदार होता है तो आपको पता ही होगा। अच्छा, सेटअप बड़ा ज़बरदस्त है इनका। जब तक वो खोल रहा है मैं आपको ओवरव्यू देता हूँ इनके सेटअप का। ये सारे इन्होंने बुल्स यहाँ पे रखे हुए हैं। कोशिश करूँगा जल्दी जल्दी जितना कवर हो सके कवर कर लूँ, क्योंकि मगरिब होने में मेरे ख्याल से आधा पौना घंटा रह गया खाली। देखो यार ज़रा, माशाल्लाह माशाल्लाह के कमेंट्स ज़रूर कीजिएगा। ओए होए होए होए, ज़बरदस्त ज़बरदस्त भाई। ओ